Hello friends, I am Shantanu, your coach, and today we are going to cover important chapter of the company law, that is accounts. You may call it books of account or financial statement of companies. Let's see what are the provisions. Sabse pehle, you have to see section 128. 128 says that for every company, it is obligatory to maintain books of account. Iska matlab har ek company jo companies act mein registered hai, use books of accounts maintain karne padenge. Ye kaun keh raha hai? Section 128. Ab ye books of account mein kya hoga sir? To generally aap samajh lijiye jo bhi companies ki activities rehti hain, transactions and events, wo is books of account mein record karne hain. But agar exam mein ye question aata hai, to aapko ye nahi likhna hai. What you have to write, as per 128, every company will have to maintain the books of account. And isi ke saath, aapko books of account kya hota hai, iski definition de rakhi hai section 213 mein. Section 2, subsection 13, ye aapko quote karna hi hai, agar iske upar question aata hai to. So let's see, as per section 213, books of account ka matlab hai original books of account which must be kept by the company with respect to. Ab ye char point aapko yahan par likhne hai exam mein. To with respect to, first hai, all sums of money received and expended by the company. Jo bhi company ne paisa mila hai, कंपनी को पैसा मिला है और उसने खर्च किया है, वो सारे सम लिखने हैं उसमें. दूसरा ये कहते हैं कि all sales and purchases of goods and services, ये भी रिकॉर्ड करने हैं books of account में. तीसरा ये कहते हैं all the assets and liabilities of the company should be recorded. अब ये तीन तो आप लिख लेंगे, money received, expended, sales and purchases and assets and liabilities of the company. Or fourth point aapko acche se samajhna hai aur likhna bhi hai. This is applicable in case of a company which is engaged in production, processing, manufacturing or mining activity. To ye keval inhi companies pe lagega jo production kar rahi hai, processing kar rahi hai, manufacturing kar rahi hai ya fir mining activities mein involved hai. इन कंपनीज को मेंटेन करना पड़ेगा सच पर्टिकुलर रिलेटिंग टू यूटिलाइजेशन ऑफ मटेरियल और लेबर और अदर आइटम्स ऑफ कॉस्ट एज मे बी प्रिस्क्राइब. तो नॉर्मली स्टूडेंट एग्जाम में ये भूल जाता है लिखना. तो यहां पर जो फोर्थ पॉइंट है वो भी आपको याद रखना है. इन केस ऑफ ए कंपनी एंगेज इन प्रोडक्शन, प्रोसेसिंग, मैन्युफैक्चरिंग और माइनिंग, company will have to maintain such particular related to material and labor or other items of cost, as may be prescribed. So, ye charo milke aapke books of account banate hain. Iske baad ek baat aur inhone boli hai. The books of account should be kept on accrual basis. Iska matlab yahan pe companies ke paas option nahi hai कि ये books of account cash basis पे maintain करे. Cash basis होता है एक accounting का और एक होता है accrual basis. तो आपको जो books of account maintain करने हैं company के, वो accrual basis पे ही करने हैं. And that too according to double entry system of accounting. तो इस question को आप अच्छे से समझ लीजिए. Normally exam में पूछा जाता है कि whether company is required to maintain the books of account. So you have to write yes. As per section 128, every company will have to maintain the books of account. और उसके बाद section 213 में आपको quote करना है कि what exactly books of accounts का मतलब होता क्या है. So books of account means original books of accounts which must be kept with respect to money received and expended, sales and purchases, assets and liabilities, and in case companies engage in production, processing, manufacturing or mining, then particulars related to utilization of material, labor or other items of cost as may be prescribed.
इसी के साथ आपको साथ में ये भी लिखना है कि these books of account should be maintained on accrual basis, not on cash basis, and that too as per the double entry system of accounting. अब आप बोलेंगे सर books of account तो समझ में आ गया है, but ये रखेंगे कहाँ, इसकी जगह कहाँ होगी, where we have to maintain the books of account. So section 128 again says that every company shall keep the books of account at a registered office. जो कंपनी का registered office है वहीं पे उसको proper books of account, word use हुआ है proper books of account maintain करना है. तो क्या registered office के बाहर वो maintain नहीं कर सकती? तो नहीं, ऐसा नहीं है. अगर कंपनी चाहे तो उसका जो registered office है उसके बाहर किसी दूसरी जगह पर भी वो मेंटेन कर सकती है, बुक्स ऑफ अकाउंट को रख सकती है, प्रोवाइडेड ये जो दूसरी जगह है ये इंडिया के अंदर ही हो. नाउ लेट्स सी व्हाट आर द प्रोविजन रिलेटेड टू दिस. द बुक्स मे बी केप्ट एट सच अदर प्लेस इन इंडिया. तो दूसरी प्लेस कहां होनी चाहिए? इंडिया में. एज द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मे थिंक फिट. तो अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर चाहे तो ये जो बुक्स ऑफ अकाउंट है ये रजिस्टर्ड ऑफिस की जगह किसी दूसरी जगह पर भी रख सकते हैं. विद इन 7 days ऑफ इट्स डिसीजन. जब कभी भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ये डिसाइड करते हैं, ये कैसे डिसाइड करेंगे? थ्रू बोर्ड रिजोल्यूशन. जब कभी भी ये डायरेक्टर डिसाइड करते हैं बोर्ड की इसको कहीं और रखना है, तो विद इन 7 days ऑफ इट्स डिसीजन टू कीप द बुक्स ऑफ अकाउंट एट अ प्लेस अदर देन द रजिस्टर्ड ऑफिस, कंपनी को एक नोटिस देना पड़ेगा इन राइटिंग गिविंग द फुल एड्रेस वेयर द बुक्स ऑफ अकाउंट्स विल बी केप्ट. और ये नोटिस किसको जाएगा? आरओसी को. तो विद इन 7 days यू हैव टू इन्फॉर्म द रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज रिगार्डिंग द प्लेस वेयर द बुक्स ऑफ अकाउंट विल बी केप्ट बाय द कंपनी. तो इसके ऊपर नॉर्मली क्वेश्चन आता है कि क्या कंपनी अपने बुक्स ऑफ अकाउंट कहीं पर भी रख सकती है अदर देन रजिस्टर्ड ऑफिस? तो आपको ध्यान रखना है, रख तो सकती है, लेकिन वो प्लेस, दूसरी प्लेस कहां होनी चाहिए? इंडिया में. और इसी के साथ बोर्ड रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा इसके लिए बोर्ड को. और ये जो बोर्ड रिजोल्यूशन पास करेगा बोर्ड, उसके 7 दिन के अंदर यू हैव टू रिपोर्ट टू द आरओसी बाय गिविंग अ नोटिस इन राइटिंग about the particulars of place where these books of account will be kept. Now let's see कि अगर कंपनी की कोई ब्रांच है, ब्रांच ऑफिस है, तो क्या ऐसे केस में कंपनी बुक्स ऑफ अकाउंट जो ब्रांच के ट्रांजेक्शन है वो वहीं पे ब्रांच में रख सकती है? तो लेट सी एग्जाम्पल ऑफ दिस. मान लीजिए कंपनी है जिसका रजिस्टर्ड ऑफिस है और उसकी ब्रांचेस है. अब वो ब्रांचेस चाहे इंडिया के अंदर हो, लेट से B1 इंडिया के अंदर ब्रांच है, या फिर इंडिया के बाहर हो B2, ये बाहर है. इन बोथ द केसेस बुक्स ऑफ अकाउंट्स रिलेटेड टू दीज ब्रांचेस मे बी केप्ट एट ब्रांच. तो इसका कहने का मतलब है कि ब्रांच के जो भी ट्रांजेक्शन्स होंगे, एक्टिविटीज होंगी, उसकी जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स है वो आप वहीं पे रख सकते हैं ब्रांच ऑफिस में. लेकिन प्रोवाइडेड यू हैव टू सेंड द प्रॉपर समराइज रिटर्न. तो ब्रांच ऑफिस से एक समराइज रिटर्न जाना चाहिए. कहां पर जाना चाहिए? रजिस्टर्ड ऑफिस में, जहां पर की बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन है. और ये जो इंटरवल है इसका, जो रिटर्न आप भेजेंगे, ये इन्होंने कहा है क्वार्टरली इंटरवल में जो भी ट्रांजेक्शंस होते हैं ब्रांच के, वो आपको इंटरवल में, रेगुलर इंटरवल में हेड ऑफिस में भेजना है, दैट इज द रजिस्टर्ड ऑफिस में भेजना है, या ऐसी प्लेस जहां पर बुक्स ऑफ अकाउंट रखे हैं. तो हमने देखा अदर प्लेस भी हो सकती है जहां पर बुक्स ऑफ अकाउंट रखे हो सकते हैं. तो जहां कहीं भी बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन किए हैं, एक रेगुलर समराइज रिटर्न ब्रांचेस को भेजना पड़ेगा उस जगह, चाहे वो रजिस्टर्ड ऑफिस हो या अदर प्लेस जहां पे बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन कर रही है कंपनी. और ये जो रिटर्न है, सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको नोट करनी है, ये क्वार्टरली रिटर्न होंगे. क्वार्टरली रिटर्न का मतलब है 3 महीने का रिटर्न. हर 3 महीने में आपको
ब्रांचेस से जो भी एक्टिविटीज हुई है ब्रांचेस की क्वार्टरली बेसिस पे, वो आपको रजिस्टर्ड ऑफिस में भेजनी पड़ेगी या फिर उस प्लेस पे जहां पे बुक्स ऑफ अकाउंट्स रखे हुए हैं।